सो हेलो प्रैक्टिशनर्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज जिस सिरप के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ उसका नाम है एम्ब्रोडिल एस, जो कि एरिस्टो कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। और ये कफ़ जो हमारा बलगम वाला कफ़ होता है उसमें बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल इसको माना जाता है और बहुत ही बढ़िया इसके रिज़ल्ट आता है। जिसका सांस लेने में दिक्कत हो रही हो या जिसके छाती में कफ़ जमा हो, बलगम जमा हो, उसको निकालने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। और इसके एमआरपी की बात कर लिया जाए तो 33 रुपये का 100 ml का बोतल आता है। तो इसमें जो कंपोजिशन है वो एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg और सालबुटामोल 1 mg इसमें प्रेजेंट होता है। सो इसके एडल्ट डोज की बात कर लिया जाए तो 5 से 7 ml दिन में 2 से 3 बार इसको ले सकते हैं गर्म पानी के